આપણે એમનું અભિવાદન કરીશું. ભારત માતા કી વંદે. ભારત માતા કી. મંચ પર બિરાજમાન ગુજરાતના ઉપમુખ્યમંત્રી ભાઈ શ્રી નીતિનભાઈ પટેલ, પ્રદેશના મહામંત્રી અને આજ ધરતીનું સંતાન ભાઈ શ્રી ભરતસિંહજી પરમાર, આપણા લોકપ્રિય સાંસદ, આદિવાસીઓના કલ્યાણને માટે એક મૂક સેવક તરીકે પોતાની જિંદગી ખપાવનાર ભાઈ શ્રી મનસુખભાઈ વસાવા, જિલ્લા ભારતીય જનતા પાર્ટીના અધ્યક્ષ શ્રીમાન યોગેશભાઈ પટેલ, ભાઈ શ્રી ધર્મેશભાઈ ભટ્ટ, શ્રી અશોકભાઈ કટારિયા, બેન મીનાબેન ગોયલ, ડીકે સ્વામી, કિરણભાઈ મકવાણા, રમેશભાઈ મિસ્ત્રી, જિલ્લા પંચાયત વિપક્ષના નેતા ભાઈ શ્રી મગનભાઈ વસાવા, અને આ ચૂંટણીમાં આપ સૌના પ્રિય એવા ભારતીય જનતા પાર્ટીના ઉમેદવારો અંકલેશ્વર શ્રીમાન ઈશ્વરસિંહ પટેલ, ઈશ્વરસિંહ પધારો, જંબુસર છત્રીસિંહ મૌરી, ભરૂચ દુષ્યંતભાઈ, વાગરા અરૂણસિંહ, આપ સૌ બે મુઠ્ઠી બંધ કરીને ભારત માતાની જય બોલીને આપણા ચારેય મહારથીઓને આશીર્વાદ આપો. ભારત માતા કી, ભારત માતા કી, ભારત માતા કી. ભાઈઓ બહેનો, નવમી ડિસેમ્બરે આપની તાકાત શું છે, આપની આંગળીનું સામર્થ્ય શું છે, ઇતિહાસ અને પુરાણોમાં વાંચતા હતા કે ટચલી આંગળીએ ભગવાને ગોવર્ધન ઉચક્યો હતો. આપ આપની એક આંગળીથી બટન દબાવીને સમગ્ર ગુજરાતનું ભાગ્ય બનાવવાના છો, અને નવમી તારીખે મતદાન દ્વારા ભારતીય જનતા પાર્ટીની વિકાસ યાત્રાને અભૂતપૂર્વ સમર્થન આ ચૂંટણીમાં પ્રાપ્ત થવાનું છે. બે ત્રણ વખત મારે ગુજરાતમાં ચૂંટણી પ્રચાર માટે આવવાનું થયું. કચ્છ ગયો, સૌરાષ્ટ્ર ગયો, દક્ષિણ ગુજરાતમાં ગયો, અને જ્યાં જ્યાં જવાનું થયું
एक अभूतपूर्व उत्साह, अभूतपूर्व उमंग जाने भारतीय जनता पार्टी ने आंधी आवी छे। आंधी भाइयों बहनों, अबे कांग्रेस पार्टी ने बचवा माटे कोई आरो रह्यो नथी। भाइयों, एमने समझण नथी पड़ती, जवू तो क्यां जाय। जे उत्तर प्रदेश में दशकाओ सुधी कांग्रेस नु एक चक्री राज चाल्यो, जे उत्तर प्रदेश है कांग्रेस ने अनेक बड़ा प्रधान आप्या, जहां पंडित नेहरू की कर्मभूमि रही, एमना पिताजी मोतीलाल नेहरू की कर्मभूमि रही, इंदिरा गांधी की कर्मभूमि रही, राजीव गांधी की कर्मभूमि रही, सोनिया बेन की कर्मभूमि रही, अने हमणा पेला भाई जेमनी रही। सोधाय उत्तर प्रदेश में, हमणा उत्तर प्रदेश में चूंटणी ना हमणा बे दी पहला परिणाम आया। शू थयु भाई, शू थयु? उत्तर प्रदेश वाला कांग्रेस ने बराबर ओळखी गया छे कि नथी ओळखी गया? गुजरात पण आ कांग्रेस नी लीला ने बराबर जाने छे। वार त्योहारे रंग केम बदलवा, बातों ना वड़ा केम करवा, भाई भाई वच्चे दीवारों केम पैदा करवी, शहर अने गामड़ा ने लड़ावानू, अमीर अने गरीब ने लड़ावाना, शिक्षित अने अशिक्षित ने लड़ावाना, एक जाति ने बीजरी जाति जोड़े लड़ावानी, एक संप्रदाय ना लोगों ने बीजा संप्रदाय ना लोगों साथे लड़ावाना, तमे लड़ता रहो मरता रहो, अने कांग्रेस मलाई खाती रहे। आज कारोबार चाल्यो, एमने खबर ज नहीं पड़ती कि ज्यारथी भारतीय जनता पार्टी नु शासन आव्यु छे, आ बधो रोगचाळो बंद थईने, आ बधी बीमारीओ बंद थईने, आ वितंडावाद बंद थईने, आ गुजरात एक बनीने आ प्रगतिना पथ पर केम आगळ वधी रह्युं छे, ए एमने आंखमां कणानी जेम खूंचे छे, कणानी जेम खूंचे छे। हूँ अहीं मुख्यमंत्री हतो, कोई दिवस एवो नहोतो कि ज्यारे एमने गुजरात ने मुसीबत थाय एवू कोई न कोई पगलू न भर्यू होय। भाइयों बहनों, हिंदुस्तान भरना लोको माटे अभ्यास करवो पड़े। गुजरात में भरूच जिल्लो, कच्छ जिल्लो, आ बे जिल्ला एवा कि ज्यां गुजरातना कोईपण जिल्ला करता सौथी वधारे मुस्लिम आबादी छे, अने इतिहास गवाह छे कि भारतीय जनता पार्टी ना राजमा जे बे जिल्ला सौथी तेज गति थी आगळ वध्या
એમાં એક કચ્છ જિલ્લો અને બીજો મારો આ ભરૂચ જિલ્લો. કારણ વિકાસ એક જ વાત, વિકાસ એક જ રાહ, વિકાસ એક જ મકસદ, વિકાસ એક જ મુરાદ, વિકાસ એ જ અમારો માર્ગ. અને એનું પરિણામ એ આવ્યું કે આજે સમગ્ર દેશ, અહીંયા આપણે દહેજ જ્યારે રાજીવ ગાંધીની સરકાર હતી, ભરૂચ આવીને લોકો કહે કે અમે તો અહીંના દીકરા છીએ, પૂછીએ કે કયા ખૂણામાં કઈ હોસ્પિટલમાં જન્મ્યા હતા, ઇન્દિરાજી આવતા તો એમ કહેતા કે હું તો અહીંની વહુ છું, રાજીવ ગાંધી આવતા હતા તો હું કહેતા હું દીકરો છું, અને એમના પરિવારવાળા અત્યારે બી આવું અહીં મમરા મૂકતા જાય છે, અને એમના સર્વોચ્ચ નેતા એમના વિના ગુજરાત કોંગ્રેસના લોકો પાણી ના પીવી શકે. અને જ્યારે એમને એક રાજ્યસભાની ચૂંટણી એમના લડવી હતી, બનાસકાંઠામાં ભયંકર કુદરતી આફત આવી હતી, ગામના ગામ ડૂબી ગયા હતા, પણ ત્યાંના ધારાસભ્યો પણ પ્રજાનું ભલું પછી આ નેતાના પગ પકડો નહીં તો પતી જઈશું બધા બેંગ્લોરમાં જઈને બેઠા હતા. આટલો સ્વાર્થ, અંગત સ્વાર્થ, અને આટલી મોટી શખ્સિયત. પણ ભાઈઓ બહેનો, એમનો એટલો બધો સુવર્ણ કાળ હતો, પ્રધાનમંત્રીના ઘરની દરવાજા એમના માટે 24 કલાક ખુલ્લા રહેતા હતા, તેમ છતાંય ભરૂચનું ભલું કરી શક્યા હતા. જરા પૂરી તાકાતથી બોલો, એમને સંભળાય જરા, ભરૂચનું ભલું કરી શક્યા હતા. અરે, એક નર્મદા ઉપર બ્રિજ બનાવવાનું કામ કરી શક્યા હતા. આ દહેજની જાહો જલાલી ઉપડી છે, કોઈ વિચારી હતી એમણે? આ ઘોઘા દહેજ ફેરી સર્વિસનો વિચાર એમણે કર્યો તો? ભાઈઓ બહેનો, આટલી બધી સત્તા તમારી પાસે હતી, પ્રધાનમંત્રી ખુદ તમારા પર ઓળગળ હતા, પ્રધાનમંત્રીનો પરિવાર તમને વિશ્વસ્ત માનતું હતું, તમારા દિલમાં જરા પણ ગુજરાત માટે લાગણી હોત, આ ભરૂચ માટે લાગણી હોત, તો તમે ભરૂચની સેવા કરવામાં પાછી પાની ના કરી હોત. ભાઈઓ બહેનો, અને એમણે જે કર્યું છે એ તો આખો ભરૂચ જિલ્લો જાણે છે, એટલે હું ન બોલું એ સારું. હવે બિચારા મુસીબતમાં જતા, ત્યારે બોલીને ક્યાં પાછી. એક તો હતા ને એમને કોઈ બોલાવતું ના હોય, અને બોલાવે તો પરાણે હસવું પડે છે એમને. આપણા દુખિયારાઓને દુખી કરવા ટેવાયેલા નથી ભાઈ. ભાઈઓ બહેનો, હજારો કરોડ રૂપિયાના રોકાણ સાથે આજે દહેજના પીસીપીઆરની રચના થઈ છે ને, સમગ્ર વિશ્વની એકમાત્ર સ્પર્ધા થઈ હતી કે દુનિયામાં
समुद्री तट पर औद्योगिक विकास की उत्तम उत्तम माळखाकीय सुविधाओं वालों विस्तार कयो। आज मारे गर्व साथे कहेवू छे, गुजरात में भारतीय जनता पार्टी की सरकारे जे काम कर्यु एना कारणे आपणो दहेज बंदर साथेनो पीसीपीआईआर दुनियाना पहला 25 नी अंदर एने जग्या प्राप्त करी, जगत आखू दहेज ने ओळखतु थयु। तमे गूगल में पूछो तो पण एने दहेज नी खबर होय, आ जय जयकार कर्यो। भाईओ बहनों, सरदार सरोवर डेम, आ माता नर्मदा आपणा आ जिल्लानी जाहोजलालीना मूळमां, अने हवे जारे सरदार सरोवर डेम बन्यो छे, सरदार वल्लभभाईनुं भव्य पुतळुं त्यां आकार लई रह्युं छे। 2018 मां एक काम पूर्ण करवानी नेम साथे पूरजोशथी काम चाली रह्युं छे। आप कल्पना करो छो कि जे दिवसे सरदार साहेबनुं आ दुनिया में ऊंचा में ऊंचू बावलू तैयार थशे, अने मात्र हिंदुस्तान नहीं आखी दुनिया टूरिस्ट तरीके, जेम आजे दुनिया अमेरिकाना न्यूयॉर्क में स्टेच्यू ऑफ यूनिटी जोवा जाय छे, 2 वर्ष की अंदर अंदर जो जो तमे स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी जोवा जाय छे, त्यां 2 वर्ष में जो जो स्टेच्यू ऑफ यूनिटी जोवा माटे आ भरूच जिल्लाना रस्ते थईने लोको केवड़िया जशे, आखा भरूच जिल्लानुं टूरिज्म केटलुं वधशे। रेलवे में लोको भरूच उतरशे, अहींथी आगळ जशे, जे लोकोने कच्छ काठियावाड़थी आवुं छे ए दहेज रोरो फेरी सर्विस में आवशे, अने पछी सरदार साहेबना बावलाना दर्शन करवा जशे। इतिहास में कोईए कल्पना नहीं करी होय एटलो मोटी जाहोजलाली मात्र भरूच नहीं, आ नर्मदाना किनारे आवेला भरूच जिल्लाना बद्दा गामों में जाहोजलालीना दिवसों हूँ मारी नरी आंखे जोई शकूं एवं मने देखाय छे। भाई, विकास कोने कहेवाय, विकास केवी रीते कराय, भाईओ बहनों, ए अमे करीने बतायुं छे। अमारा केटलाक लोकोने बुलेट ट्रेन माटे वांधो, बोलो, पर जेने वांधो होय बळद गळाम फरजो ने, भाई अमे क्या ना पाड़ी छे। तमे तमारा गजा प्रमाणे काम करो, अमे अमारा गजा प्रमाणे काम करिए। भाईओ बहनों, तमे मने को अमदावाद मुंबई बुलेट ट्रेन बने तो आखो आपणो भरूच जिल्लो वच्चे थी आम कापीने ट्रेन निकलशे कि नहीं निकले? त्यां जे काम चालशे मजूरीनुं, आपणा लोकोने रोजगार मळशे कि नहीं मळे? आटलू मोटू काम थशे, रोजगार गुजरात भारतना अने गुजरातना लोकोने मळवानो छे कि नथी मळवानो? जे छोकराओनी ट्रेनिंग माटे वडोदरानी अंदर इंस्टिट्यूट उभी करी छे एनुं शिक्षण आपणा संतानोने मळवानुं छे कि नथी मळवानुं? आपणा युवानोने मोको मळवानो छे कि नथी मळवानो? आपणा एंजिनियरोने जापाननी टेक्नोलॉजी घेर बैठा भणवा मळशे कि नहीं मळे? कारण वडोदरा में जे टेक्निकल इंस्टिट्यूट बनी रही छे बुलेट ट्रेन माटे, ए वडोदरानी अंदर जापान द्वारा चालवानी छे, अने जापाननी अंदर जईने जे खर्चो करवो पड़े वगर खर्चे आपणा गुजरातनो अने देशनो जवानियो त्यां हवे भणतो थवानो छे, अने आखू आ नवू विज्ञान शीखवानो छे।
आ रेलवे थशे आवड़ी मोटी, नवा नवा पुल बनशे, क्या जब लोकोना घर हशे तो एलिवेटेड बनशे। तमे मने को जे सीमेंट वपराशे ये सीमेंट आपणा देशनो हशे कि नहीं होय, जरा जोर थी जवाब आपो। सीमेंट आपणा देशनो हशे कि नहीं हशे? सीमेंटना कारखाना आपणा देशना हशे कि नहीं हशे? सीमेंटना कारखानामां रोजगार आपणा जवानियाओने मळशे कि नहीं मळे? अहींया जे लोखंड वपराशे रेलवेना पाटा वगैरे, ये पाटा नाखवानुं हशे तो लोखंड कोणुं हशे भाई? भारतनुं हशे कि नहीं हशे? भारतमां लोखंडना कारखानाओ वधशे कि नहीं वधे? भारतमां लोखंडना कारखानामां काम वधशे तो भारतना जवानियाओने त्यां काम मळशे कि नहीं मळे? लोखंड खरीदशे कोण? जापान। सीमेंट खरीदशे कोण? जापान। मजूरीना पैसा आपसे कोण? जापान। वकरो एटलो नफो एवी आ रेलवे बनवानी छे अने एमना पेटमां एटला माटे दुखे छे कि एमना समये पण एमणे पण बुलेट ट्रेननी जाहेरात करी हती। डॉक्टर मनमोहन सिंह जी, तमारी सरकार हती त्यारे मैं पत्र लख्यो हतो गुजरातना मुख्यमंत्री तरीके, अने तमे 2012 नी चूंटणी पहला गुजरातनी जनता ने आंबा आंबली बतावा माटे बुलेट ट्रेन नो त्यां दिल्ली थी जाहेरात करी थी, पण जापान साथे तमारी वात आगळ चाली नहीं, अने जे रीते जापान लोन आपतुं हतुं ए परवडे एम हती नहीं, अने एना कारणे तमे आगळ वधी नहीं शक्या। अमे मफतना भावे जापान थी 1,00,000 करोड़ रूपया लावानो वायदो लई आया अने काम चालू करी दीधो। एक लाख करोड़ रूपयानु मूड़ी रोकाण थाय एनो अर्थ के आपणुं जे दहेज में पीसीपीआर बन्यु छे ने एना करता लगभग 4 गणु मूड़ी रोकाण थाय। तमे विचार करो आ एक दहेज पीसीपीआर में आटला लोकोने रोजगार मळे छे, अहींया केटला बधा लोकोने रोजगार मळशे एनो तमे अंदाज करी शको छो। भाईओ, विकास केवी रीते करवो? अने पाछी बुलेट ट्रेन भरूच में डोक्यू करे विना आगळ जई शके? तमे मन को जई शके? तो एनो लाभ तमने मळवानो कि नहीं मळवानो? आमा श्वास लोन पहुंची जाओ आ भरूचने पण मौको मळवानो छे, अने एटला माटे भाईओ बहनो मारो वांधो आ लोको साथे आटलो ज छे के तमे जे करवा धारो पण करी ना सको अने बीजू कोई करे तो तमारा पेट में चूंक आवे। तमे भाजपनो विरोध करो अमे समझाए, परंतु देशनी प्रगतिनो विरोध करो आटली हदे कांग्रेस पार्टी जाए ए कोईना मगज में उतरतु नथी। अने एटला माटे अमे कहीए छीए के विकास सिवाय कोई मार्ग ज नथी। 70 वर्ष जातिवाद में वेड़फी नाख्या, 70 वर्ष ऊंच नीच में वेड़फी नाख्या, 70 वर्ष मारा तमारा में वेड़फी नाख्या, 70 वर्ष परिवारवाद में वेड़फी नाख्या। हवे तो देश एक बनीने नेक बनीने आगळ ज वधवाना संकल्प साथे निकली पड्यो छे, अने कांग्रेसना षड्यंत्रो क्यारे काम आववाना नथी, क्यारे रुकावट पैदा करी शकवाना नथी। भाईओ बहेनो, आपणे त्यां मारू सौभाग्य छे कि बहु ओछा समय मने आजे तीजी वार भरूच आववानुं सौभाग्य मळ्युं। पहला एक ब्रिजना उद्घाटन माटे आव्यो, पछी रोरो फेरी सर्विस माटे आव्यो, अने आजे फरी आव्यो, अने तमे आटली मोटी संख्या में आशीर्वाद माटे आव्या। आपना आशीर्वाद एज मारी ताकत छे भाईओ बहनो, एज मारी ताकत। आप मने कहो भाईओ, पहला भरूच जिल्ला में सलामती हती खरी?
वार तेवारे हुल्लड़ो थता था गुणता थता भाई भाई ने कापी नाखे ये दृश्य आपने जोया छे कि नहीं जोया। आपणो भरूच जिल्लो कर्फ्यू में डूबेलो रहते तो कि नहोतो रहते। आपणी बहन दीकरीओनी सलामती नी चिंता सतावती थी कि नहोती सतावती। ए दिवसो भरूच याद छे कि नहीं। अने एटला माटे हूँ कहू मने आ चा आमोद आमोद हुल्लड़ो में फसायेलू रहत तो ये दिवसों मैं जोया छे। स्कूटर पर आवतो आमोद मने बराबर खबर छे अने केवी दशा करीने मूकी थी ये मने बराबर खबर छे। भाईओ बहनों महीनाओं सुधी कर्फ्यू महीनाओं सुधी आ बधुं गयुं के ना गयुं भाई शांति आवी के ना आवी सुरक्षा आवी के ना आवी सलामती आवी के ना आवी। अरे सामान्य मानवी ने सौथी पहला सुरक्षा जोईए सलामती जोईए। एक बार सुरक्षा मळे सलामती मळे तो बाकी तो पछी विकासना बधा काम जनता जनार्दन पोताना पग पर पण करवा माटे अवसर उभो करी लेती होय छे। परंतु जो सलामती ना होय भरूच छोड़ीने जवू पड़े एवा दिवसो हता। भाईओ लोको बीजे हिजरत करी जाय एवी दशा हती। भरूच ने सलामती कोई आपी होय गुजरात ने सलामती कोई आपी होय गुजरात ने कोई सुरक्षा आपी होय तो भारतीय जनता पार्टी नी हिम्मत भरी सरकारे आपेली छे। भाईओ अहींया भाड़भूत में आपणे बराज बनावी रह्या छे। भाईओ बहनों एनी साथे साथे एक मोटू सपनो लेने आपणे आगळ वध्या छीए अने जेनो लाभ आवनारा दिवसोमां भारतना पश्चिम तट जेमां गुजरात पण छे एने मळवानो छे। आपणा देशना समुद्रनी अंदर भारतनी सीमामां 1300 करता वधारे टापुओ छे। आलिया बेट तो आपणे त्यां हामे ज पड्यो छे। भाईओ बहनो भूतकाळनी सरकारोए क्यारे 1300 जेटला बेट अने केटलाक बेट तो एवडा मोटा छे सिंगापुर जेवड़ा बेट छे आपड़ा। परंतु कोई एनो मालिक नहीं कोई एनी रखेवाड़ी नहीं कोई विकासनु विजन नहीं। आपणे एक पछी एक आवनारा वर्षों में आजे बेट छे टापुओ छे ये टापुओना विकास माटेनु एक मोटू अभियान उपाड्युं छे। एना माटे एक अलग समिति बनावी छे अने भारतना नेवीना एक बड़ा हता एने एना मुखिया बनाव्या छे। अने आप विचार करी शको केटलाक टापू जे सिंगापुर करता पण मोटा होय एनो आवो भव्य विकास थाय तो भारत आधुनिक बनावानी दिशामां आ टापुओ केटली बधी मदद करशे एनो तमे अंदाज करी शको छो। अने एनो मोटो लाभ आ भरूचना समुद्र तट पर मळवानी संभावनाओ छे। अने एटला माटे हूँ कहू छू भाईओ बहनो आवती कालना भव्य भरूचने माटे आवती कालना भव्य गुजरातने माटे भारतीय जनता पार्टी ने अभूतपूर्व विजय आपना द्वारा प्राप्त थाय। गुजरात में जे विकासनो क्रम चाल्यो सिंचाई योजनाओ बनी नर्मदानु पाणी पहोंच्यू कृषि महोत्सव थया सॉइल हेल्थ कार्ड निकळ्या ड्रीप इरिगेशननु काम थयुं। भाईओ बहनों एक जमानो हतो गुजरात में 15,000 हेक्टर में पण टपक सिंचाई नहोती पर ड्रॉप मोर क्रॉप लईने आपणे निकळ्या। आजे गुजरात में लाखों हेक्टर धरती पर मारा किसान भाईओए सरकारनी साथे खभे खभो मिलावीने
टपक सिंचाई थी खेती करने दिशा में आगे बढ़ा, पानी बचवा मांड्यू। आपणो आमोद एक जमानामां डार्क झोन में हतो, डार्क झोन में हतो, ए डार्क झोन मांथी काढवानुं काम आ टपक सिंचाई लाव्या एना कारणे शक्य बन्युं। नर्मदाना किनारे डार्क झोन कोई कल्पना करी शके? आपणी दशा एवी हती के नर्मदाना किनारे पण डार्क झोन में जीवू पड़े एवा दिवसो हता। आपणे गुजरातने डार्क झोन मांथी बहार काढ्यो, खेडूतोना भलाई माटे टपक सिंचाईनो आग्रह कर्यो, पैसा आप्या, सबसिडीओ आपी, अने खेडूते पण आधुनिकता तरफ वळीने जे काम कर्युं। भारतीय जनता पार्टीनी सरकार बनता पहेला फळोनुं उत्पादन आ गुजरातना खेडूतना नसीबमां माड़ 20 लाख टन हतुं, माड़ 20 लाख। आजे भाईओ बहेनो फळोनुं उत्पादन लगभग 90 लाख टन पर पहुंची गयुं, 90 लाख टन पर। शाकभाजी भारतीय जनता पार्टी नी सरकार आवता पहला मात्र 20 लाख टन शाकभाजी थती थी, गुजरात नी जरूरियात पूरी करे एटली पण शाकभाजी नहोती थती। आजे लगभग 130 लाख टन शाकभाजी आ मारो गुजरातनो खेडू पकवतो थयो, कारण खेतरमां पाणी पहोंचाडवामां सोइल टेस्टिंग द्वारा, ड्रीप इरिगेशन द्वारा आधुनिक खेडूत तरफ वाळवामां आपणे सफळ थया। दूधनुं उत्पादन हवे तो भरूच जिल्लामां पण धारा डेरी काम करे, दुग्धारा डेरी काम करती थई छे। खेडूतो पशुपालको एनी जिंदगी में बदलाव आवे एवं महत्वनु काम आ दुग्धारा डेरी थी थवानु छे। जे पशुपालक ने पशुपालन पालवतु नहोतो आ डेरी ना कारणे एने हवे दूधना भाव मळशे, सवार पड़े दूध पहुंची जशे, अने कैश पैसा थी बहनोना हाथ में एक नवी ताकत आवशे। अने एना कारणे जे भरूच जिल्लामां 46 लाख टन, गुजरात में 46 लाख टन दूध थतुं हतुं, आजे भाईओ बहनो ए पण लगभग 3 गणो वधारो दूधना उत्पादन में आपणा गुजराते करी बतायो छे। मत्स्य उद्योग आजे समग्र देश में मारा गुजरातना माछीमारोए कमाल करी छे। आपणे जे सागर खेडूनी जे योजना बनावी अने समुद्री तट परना गामोनो विकास, समुद्र तटना जवानियाओना स्पेशल ट्रेनिंग, समुद्री तटना माछीमारोना विकास माटेनी चिंता एनी तरफ ध्यान केन्द्रित कर्यो। 1600 किलोमीटरनो समुद्र किनारो छे अने अमारा माछीमार भाईओए समग्र हिन्दुस्तानमां मत्स्य उद्योगनी अंदर गुजरातने नंबर एक पर लावीने मूकी दीधो। भाईओ बहेनो पहला माड़ 5-5.5 लाख टन उत्पादन हतु, आजे लगभग 9 लाख टन पर आजे गुजरातनो मत्स्य उद्योग पहोंच्यो छे। वन पैदाशो मारा आदिवासी भाईओ, आ जिल्लामां पण आदिवासी भाईओना कल्याणने माटे वन बंधु कल्याण योजना द्वारा अनेक वातो आपणे आगळ वधारी, जमीनना हक आपवानुं काम समग्र देशमां उत्तम रीते कोई पार पड्यू होय तो गुजरातनी भारतीय जनता पार्टीनी सरकारे पार पाड्यू छे, अने जमीनना हक्को आ आदिवासीओने आपवानुं काम कर्युं छे। हमणा एक महत्वनो निर्णय कर्यो जेनो लाभ नर्मदा तटना सौ लोको आवनारा दिवसोमां वधुमां वधु ले। अने मैं तो कह्युं छे कि ज्यां ज्यां नर्मदानी केनाल जाय छे ए केनालनी बन्ने बाजु मोटा पाया पर बांसनी खेती करवी जोईए। आपणो देश केवो छे, एवा कायदा के तमे बांस कापी ज ना सको, जंगल में बांस होय खेतर में बांस उगाड़ी ना सको, बांस उगाड़ो तो फॉरेस्ट वाला जेल में पूरी दे। आप विचार करो, अने बीजी बाजू पतंग बनावो है पतंग तो बांस विदेश से लावो पड़े, अगरबत्ती बनावी हो
વાંસ વિદેશથી લાવવો પડે, મોંઘું હુંડિયામણ વિદેશમાં જતું રહે, પણ કાયદો ભારતના આદિવાસીઓને, ભારતના ખેડૂતોને વાંસને હાથ ન લગાવવા દે. હમણાં મહિના પહેલા જ આપણે નિયમ બદલી નાખ્યો, કાયદો બદલી નાખ્યો, અને આપણે નક્કી કર્યું વાંસ એ ઝાડ નથી, વાંસ એ તો ઘાસનો એક પ્રકાર છે, અને ખેડૂત પોતાના ખેતરમાં વાંસ ઉગાડીને વેચી શકે, જંગલમાંથી આદિવાસી વાંસ વેચી શકે, અને નર્મદા કિનારે જો વાંસ ઉગાડવામાં આવે તો ભારતને વિદેશમાંથી વાંસ લાવવામાં જે ખર્ચો થઈ રહ્યો છે એમાંથી પણ મુક્તિ મળે, અને આપણે ભારતની આર્થિક વ્યવસ્થાને પણ મોટી મદદ કરી શકીએ. આદિવાસીઓના કલ્યાણ માટે આ કામ કરવાની હિંમત ભારતીય જનતા પાર્ટીની સરકાર દિલ્હીમાં બેઠી એના કારણે થઈ છે. 70 વર્ષ સુધી તમને સમજણ ન પડી કે વાંસને ઝાડ ન કહેવાય. હવે જેમને બટાકાનું શું થાય એની ખબર ન પડતી હોય એમને એમને વાંસને ઝાડ ન કહેવાય સમજાવવામાં મારા વરહ ગયા. આવા લોકો બોલો, હવે એમના ભરોસે તમે દેશ કે ગુજરાત આપી શકાય? ભાઈ આપી શકાય? જેમને આટલી ગતાગમ ન હોય એમને આપી શકાય? અને એટલા માટે હું કહું છું ભાઈઓ, માત્ર વિકાસ એટલે વિકાસ નહીં, ગુજરાતને દુનિયાની બરાબરીમાં લાવવા માટેનો વિકાસ, ગુજરાતને નવી ઊંચાઈઓ પર પહોંચાડવા માટેનો વિકાસ, એ મંજિલ પર લઈ જવા માટેની મથામણ ચાલી છે ત્યારે. અને અમારો ટ્રેક રેકોર્ડ છે, અમારી પર કોઈ દાગ નથી ભાઈઓ, કોઈ દાગ નથી. એકમાત્ર કામ ગુજરાતની સેવા એવા ભેગધારીઓની ટીમ લઈને કામ કરી રહ્યા છીએ. ત્યારે હું ભરૂચ જિલ્લાને આગ્રહ કરું છું કે અભૂતપૂર્વ સમર્થન આપો. ઉત્તર પ્રદેશે જેમ જેમ અમેઠીએ સફાચટ કરી નાખ્યું, એમ ભરૂચ જિલ્લામાં પણ આવા જે પોતાની જાતને ખેરખામ માને છે ને એમને બરાબર સબક શીખવાડો અને આખો ભરૂચ જિલ્લો સાફ કરી દો. મારી સાથે બોલો, ભારત માતા કી, ભારત માતા કી. ખૂબ ખૂબ ધન્યવાદ ભાઈઓ.